हेलो गाइस, वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज प्रिंसी गुप्ता एंड इफ यू आर न्यू ऑन माय चैनल देन डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। द रेड बटन इज बिलो, जस्ट गो एंड टैप ऑन द रेड बटन। सब्सक्राइब माय चैनल फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस। एंड गाइस, टुडेस वीडियो इज गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट हाउ यू कैन गेट फेयर एंड ग्लोइंग स्किन वेरी इजिली विदाउट एनी एक्सपेंसेस। या एंड गाइस, दिस रेमेडी इज वेरी इफेक्टिव व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। जस्ट यूज दिस वंस एंड यू विल गेट डेफिनेटली 100% fair and glowing skin. I promise you actually, yeah. Just use this once and you will get definitely result what you expect actually, yeah. So guys, if you want to know all these kinds of things that how you can get fair and glowing skin very easily at your home, so just stay tuned till the end and follow my all steps. Now let's begin with the interesting video. What we have to need, just to take a mixing bowl like this and one spoon, so it is too common. And guys, in this remedy actually I am using some basic products which you have very easily in your kitchen, yeah. And my first product is, and guys, by the way, if you don't have like these kinds of product, so just you can make it at your home very easily, yeah, because it is too easy, man, yeah. So guys, in this remedy my first product is, it's a refined flour like maida. So here you can see, just take a 1 tablespoon of refined flour and add this in a bowl. And guys, like refined flour is very good for our skin. Actually, it helps to make your skin brighten and also make your skin fair. So it is very good for our skin. So that's why I am using this. And guys, in this remedy, my second product is, it is my personally favorite product. Yeah, and it is rice flour. And guys, rice flour is very good for our skin because it helps to make your skin perfect and remove your all kinds of dirt which we have in our skin, like in our cheeks. So guys, it is natural exfoliator which actually helps to make your skin like perfect glowing. So here you can see, just take a 1 tablespoon of rice flour and add this in a bowl. And guys, मैदे की एंड चावल के आटे की क्वांटिटी आपको सेम सेम लेनी है, लाइक 1-1 टेबल स्पून के करीब आपको दोनों ही लेना है. सो गाइज, इन दिस रेमेडी माई थर्ड प्रोडक्ट इज, इट्स अ हनी एंड वी हैव डाबर हनी. सो आई एम यूजिंग दिस, बट यू हैव अदर वन, सो डेफिनेटली यू कैन यूज इट. एंड गाइज, हनी इज ऑल्सो गुड फॉर आर स्किन बिकॉज इट हेल्प्स टू मेक योर स्किन स्मूथ एंड गिव्स यू द परफेक्ट टेक्सचर टू योर स्किन एंड ऑल्सो हेल्प्स टू मेक योर स्किन लाइक glowing, yeah. So that's why I'm using this. And right now I have Dabur honey, so that's why I'm using this. And मैं इसे भी like आधा tablespoon के करीब ले रही हूँ. So yeah, honey मतलब शहद guys. So here you can see the quantity of honey. So just take a 1/2 teaspoon of honey. And guys, honey like very good for our skin. Add this in a bowl. And guys, in this remedy actually my fourth product is, it's a milk, like normal जो milk होता है वो. सो मैं इसे यहाँ पे ले रही हूँ लाइक 2-3 टेबल स्पून के करीब, जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी अच्छी ना हो जाए. सो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो. सो मैं यहाँ पे ले रही हूँ लाइक अपने अकॉर्डिंग ले रही हूँ जितना इसमें नीड है. सो जस्ट टेक इट लाइक जितनी आपको जरूरत हो, मिल्क को आपको उतना ही ऐड करना है. सो अभी मैंने अपनी सारी चीजों को इसमें ऐड कर लिया है. Here you can see, and just mix it well until it became like a smooth batter. So yeah, so guys, मैंने भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है एंड ये मैंने अपने फेस के अकॉर्डिंग फेस पैक को बनाया हुआ है. सो आप इसे अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं. सो गाइज, आप इसमें अपने अकॉर्डिंग प्रोडक्ट के रेशियो को घटा बढ़ा सकते हैं जितनी आपको जरूरत है. तो आप उसी के अकॉर्डिंग फेस पैक को बना सकते हैं. एंड गाइज, बिलीव मी, जस्ट यूज दिस वंस एंड आई प्रॉमिस यू, यू विल डेफिनेटली गेट फेयर एंड ग्लोइंग स्किन ओनली इन वन यूज. जस्ट यूज दिस वंस गाइज. मैं आपको एक बार बता देती हूँ कि आपको इसको कैसे अप्लाई करना है. सबसे पहले गाइज, अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है विद द हेल्प ऑफ लाइक एनी काइंड ऑफ लाइक माइल्ड सोप, लाइक यू कैन से फेस वॉश. सो व्हाट यू यूज इन फेस वॉश, जस्ट वॉश योर फेस एंड या सो आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है. सो मैंने तो अपने हैंड को पहले ही वॉश कर लिया है. सो मैं अपने हैंड पे बता रही हूँ आपको. सो गाइज, मैं भी आपको एक बार इसको अप्लाई करके बताती हूँ. एंड गाइज, ये बहुत ही स्मूथ फेस पैक है, मैं आपको क्या ही बताऊँ. जस्ट आपको अपने फेस पे अप्लाई करना है इस तरीके से, आपको पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना है एंड 5 मिनट के लिए ऐसे ही रबिंग करनी है. सो यू कैन क्लियरली सी गाइज, जस्ट अप्लाई इट ऑल ओवर योर फेस.
मैंने भी इस फेस पैक को अच्छी तरह से 5 मिनट के लिए रबिंग कर ली है एंड मैं भी इसे लाइक 20 मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी एंड देन मिलती हूँ मैं 20 मिनट्स के बाद में। गाइस 20 मिनट्स अभी हो गए हैं एंड ये मेरा फेस पैक भी अच्छी तरह से ड्राई हो गया है, यू कैन क्लियरली सी। तो फेस पैक अभी अच्छी तरह से ड्राई हो गया है एंड अभी मैं इसे रिमूव करूंगी। तो आपको जस्ट इसी तरीके से रबिंग करनी है। तो गाइस हियर यू कैन सी मैं अच्छी तरह से रबिंग कर रही हूँ जिससे कि सारा का सारा ये फेस पैक आसानी से रिमूव हो जाए। सो गाइस मैंने अभी अपने फेस पैक को अच्छी तरह से रिमूव कर लिया है हैंड में एंड यू कैन क्लियरली सी द डिफरेंस, कितना ज्यादा डिफरेंस। ये है मेरा बिफोर वाला पार्ट एंड ये है मेरा आफ्टर वाला पार्ट। सो यू कैन क्लियरली सी द डिफरेंस, कितना मेजर डिफरेंस है। सो गाइस ये एक ही यूज में आपकी स्किन को काफी ज्यादा ब्राइट एंड ग्लो कर देगा। सो बहुत अच्छा है ये वाला फेस पैक, सो बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है ये वाला फेस पैक। सो गाइस आप इसे एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा एंड इफ यू यूज ऑन रेगुलर बेसिस सो डेफिनेटली यू विल गेट रिजल्ट व्हाट यू एक्सपेक्ट। एक्चुअली गाइस ये थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो। इफ यू लाइक माय वीडियो देन डू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड शेयर दिस इंटरेस्टिंग वीडियो विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड सी ऑन द नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो। नाउ बाय।